हज़रत मौला कायनात के अलकाबात जो हैं वो सैयदुल मुस्लिमीन भी हैं और इमामुल मुत्तकीन भी हैं। और मेरे आका ने फरमाया मन कुन्तु मौला हो फ़अलियुन मौला, फरमाया जिसका मैं मौला उसका अली मौला। अल्लाहुम्मा वाले मन वाला हो वाद मन आदा हो। मेरे आका ने दुआ मांगी, या अल्लाह जो अली के दोस्त अली को रखे तो भी उसे दोस्त रखना, और जो अली से दुश्मनी रखे तूने उससे दुश्मनी रखनी है। और मेरे आका ने फरमाया अलीयुम मिन्नी व अना मिन हो, फरमाया अली मेरा और मैं अली का। और फरमाया अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, फरमाया मैं इल्म का शहर हूँ और अली इल्म का दरवाज़ा है। और फरमाया ला युहिब्बु इल्ला मोमिनुन वला युबग़िज़ुहु इल्ला मुनाफ़िकुन,